iPhone 15 का USB-C पोर्ट क्या सही में अच्छा है? Here are 5 facts about it. Number 1, no faster charging speed. iPhone 15 Max 27 वॉट पे ही चार्ज हो सकता है, जस्ट लाइक iPhone 14 सीरीज जिसमें एक लाइटनिंग पोर्ट था। नंबर 2, iPhone 15 और 15 प्लस में 23 साल पुराना USB-C पोर्ट है। I mean उसमें USB 2.0 की ट्रांसफर स्पीड है, जो कि 2000 में रिलीज हुआ था, बट 15 प्रो सीरीज में USB 3.0 पोर्ट है। हालांकि बॉक्स में केवल चार्जिंग केबल है एंड वो आपको फास्टर ट्रांसफर स्पीड प्रोवाइड नहीं करेगी, इसके लिए आपको एक अलग से फास्ट केबल खरीदनी पड़ेगी। नंबर 3, आप अपने एयरपॉड्स और अपनी एप्पल वॉच को अपने फोन से ही चार्ज कर सकते हैं। हालांकि मैक्स स्पीड इज 4.5 वॉट्स, बट इट कैन कम इन हैंडी इन मेनी सिचुएशंस, जैसे कभी आप ट्रैवल कर रहे हो, उस इमरजेंसी में इट कैन बी वेरी यूजफुल। नंबर 4, iPhone 15 सीरीज एक्सटर्नल डिस्प्ले सपोर्ट करते हैं एंड दैट टू इन 4K 60 FPS। हालांकि ये फीचर एंड्रॉइड फोन्स में काफी लंबे टाइम से, बट इट्स अ वेलकम मूव इन iPhone। नंबर 5, आप अपनी एग्जिस्टिंग USB-C एक्सेसरीज iPhone 15 के साथ यूज कर सकते हैं, जैसे कि एक्सटर्नल माइक, गेमिंग कंसोल, कोई कार्ड रीडर या फिर कोई SSD। दिस अनेबल्स 4K 60 FPS इन ProRes, जो कि क्रिएटर्स और काफी फिल्म मेकर्स के लिए काफी यूजफुल है। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना।